ट्रेस करें और मुझे बताना जहाँ पेन आ रहा है वहीं रोकना, इधर वाला जिसमें पेन आ रहा है। यहाँ दर्द आ रहा है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, अब इनका हम कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे। ठीक है, थैंक यू। कम से कम ऑरेंज शॉर्ट है। बिल्कुल हो गए। ठीक है, आगे से पकड़ लेना ना। अब पैर उठाओ अपना।
हाँ उठा के ले जाओ, जहाँ दर्द आया वहाँ बताना। हाँ हाँ, कहाँ पर दर्द तो नहीं आ रहा? ठीक है अब? ठीक है, और खड़े हो जाओ, यहाँ आ जाओ, सामने खड़े हो जाओ, सीधे खड़े हो जाओ। ये सुस्ता है, हाँ, ये अपने ये शोल्डर, ये करो, पीछे गिरना है तुम्हें, है ना? पीछे गिरो, ले जाओ, पीछे ले जाओ, शाबाश। नीचे दे, नीचे ये है। पहले चल के बताओ मुझे कितना दर्द है अब। लेग में पेन तो नहीं आ रहा ना? हाँ मोड़ो, ठीक है। अब पैर में दर्द तो नहीं आ रहा? बिल्कुल ठीक है अब? हाँ जोर से बताओ। हाँ बिल्कुल ठीक है। अब तो दर्द नहीं है कमर में बिल्कुल भी? लेग में तो नहीं आ रहा पेन? बैग मिलाओ, हाँ। ठीक है, हाँ काफ़ी हल्का है पहले से। ठीक है, थैंक यू।